मम्मी क्या हुआ? मम्मी क्या हुआ? क्या हुआ मम्मी? क्या हुआ मम्मी? बेटा मैं डिप्रेशन में जा रही हूँ। मम्मी मेरे को भी लेकर चलो। नहीं बेटा, मैं वहां तुम्हें नहीं लेके जा सकती हूँ। क्यों मम्मी? वहां बस मैं जाऊंगी। अरे मम्मी तो कोई बात नहीं, मैं कैमरा चेक करूंगा और मैं कैमरा के अंदर घुस जाऊंगा। और आपके पास पैसे हैं उधर खाने के लिए कुछ? तुम लोग की वजह से ही मैं डिप्रेशन में जा रही हूँ। अब वहां पीछे पीछे नहीं आना। मैं तो पीछे पीछे आऊंगा। बहुत